Hello everyone. So today I'll be taking up with differences between abetment, common intention and criminal conspiracy in a brief sense. Starting with the common intention, which is section 34. All the three topics are from IPC only, fine? The next one we'll take is criminal conspiracy, that is 120A and 120B. And the third one which we'll take up is abetment, section 107 onwards. Fine. Talking about section 34, what do you mean by common intention? See people, common intention means that you are doing something with the meeting of mind. Two people or more, that is why the word two or more people has been written in 34. It says you need two or more people. Then what do you need with it? You need meeting of minds. They must agree, must have a similar, common intention as you. Not similar, common intention. Meeting of minds. For what? In furtherance of an act. And wo act kaisa hona chahiye? That has to be something illegal. That has to be something offensive. So if two or more people has a common intention as to meeting of minds upon a similar thing which leads to an offense, then you have done a common intention. Now people, common intention itself is no offense. It is always added with some offense. Say for example, we could say that theft has taken place by two people, say for example, fine. So now if they both with a common intention, with a plan went to theft, we will see ki ab theft hua hai. We will say ab theft hua hai. Why? They have done theft with common intention. Common intention theft ke saath add hua hai. Kyun? So that we could try them together, we could punish them together, and so that they couldn't, take the leverage ki sir chori to actual mein isne ki, I was just standing on the gate and, taking care koi andar na hai, but I didn't did theft or something like that. No, if you are part of with a similar intent, with a common intention, then you will be liable. Fine. So this is why we have the concept of common intention, which means that this is added with one offense, and then we say that such offense has been done with common intention. Moving on to criminal conspiracy. Now here also two or more people is required. And what it says agrees to. Here the term is agrees to, which means here act is not necessary per se. Mere agreement as to something offensive is enough. If two people are saying ki, mere discussion is not criminal conspiracy. Say for example, I am in a group of my friends saying, I don't like Britishers. I wish I could throw them out. Everyone say, yeah, we wish same way. This is not criminal conspiracy. Now, if I say ki I am planning a bomb blast in order to throw the Britishers out in the residency where Britishers reside, वहाँ पे I am planning a bomb blast. And I say ki jo interested hai, शाम को 5 बजे we'll catch up and take forward this plan. Now, all the people coming to me at 5 p.m. the time so decided. Means we all are part of criminal conspiracy when an agreement take place in order to perform such act. Act abhi zaruri nahi, we are merely meeting 5 baje, we'll decide the things ki we'll make a plan or something like that. Ab wo criminal conspiracy. So kya difference hai in dono mein? Yahan pe act is required and meeting of minds hona chahiye ki theek hai. So say for example, aap aur aapka friend, you're ek jagah se aapko awaaz aati hai ki save me. You both have guns, legal guns, fine. You both rush to him, जहाँ से आवाज आ रही है. अब आपका meeting of mind नहीं था. You didn't discuss with each other कि हम fire करें. You didn't look at each other. Express or implied दोनों तरह से आप लोगों ने consent नहीं दी थी एक दूसरे को या agree नहीं हुए थे. What happened is आप जैसे ही place पे पहुंचते हो आपका एक friend shoot कर देता है. Now only he will be liable for that shooting, not you, because there was not meeting of minds. Meeting of minds must be either prior or at the time. या तो आप उसी टाइम आते देखते एक दूसरे की तरफ, एनी वे लाइक कर दे शूट कर दे. यहाँ आप डिस्कस करते कि यार चलेंगे अगर कुछ डेंजरस लगा तो वील शॉट दैट टाइम. यू डिंट दे डिंट डिस्कस ना. तो जब तक मीटिंग ऑफ माइंड नहीं है तब तक 34 विल नॉट अप्लाई. अब यहाँ पे जब तक यू गाइज आर एट अग्रींग टू वन थिंग तब तक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी वोंट अप्लाई. द डिफरेंस हियर इज कि यहाँ पे ऑफेंस का होना जरूरी है, वेदर सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल दैट इज डिफरेंट थिंग, बट ऑफेंस मस्ट हैव टेकन प्लेस
फाइन एक्ट मस्ट हैव टेकन प्लेस, बट यहाँ पे एक्ट भी नहीं रिक्वायर्ड. मियर योर प्लानिंग एज टू समथिंग यू नो इलीगल इज इनफ टू अट्रैक्ट द सेक्शन 120A एंड 120B. टॉकिंग अबाउट अबेटमेंट, सी अबेटमेंट सेज कि इफ यू इंस्टिगेट समवन, ठीक है, और यू एनकरेज समवन, और यू इंटेंशनली एड समवन, एड मींस हेल्प, राइट, और यू एंगेज समवन इन व्हाट, इन क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी. अब यहाँ पे ये सब बाय वन और मोर पर्सन भी हो सकता है. सबसे बड़ा डिफरेंस कि फॉर अबेटमेंट यू डोंट नीड टू और मोर पीपल, अनलाइक 34 एंड 128. हियर ओनली वन पर्सन इज इनफ टू इंस्टिगेट, टू प्रोवोक, यू नो, टू इंटेंशनली एड हिम. दिस अबेटमेंट में इट शुड बी प्रायर द ऑफेंस और एट द टाइम ऑफ ऑफेंस. इफ यू आर हेल्पिंग हिम, एडिंग हिम आफ्टर ऑफेंस हैज टेकन प्लेस, देन दैट विल बी समथिंग डिफरेंट, दैट इज हार्बरिंग, दैट विल डील लेटर. So here, what it say 107 says कि if you do any act of instigating someone, किसी को ऐसे उकसाना कर अच्छी बातें करते हैं ना, और वो सारे acts कैसे होने चाहिए, they have to have be offensive acts. उन सबको offensive होना जरूरी है, law ने prohibit करे होने चाहिए, यहाँ contrary to law होने चाहिए. उस केस में अगर आप instigate, encourage, intentionally aid या उसको engage भी करते, mere engagement, मे बी उसे पता ही ना हो कि वो कुछ ऑफेंसिव करने वाला है. हाउ कम, आप एक इंसान हो, आप से फॉर एग्जाम्पल मैं ए हूँ, आई कॉल बी, मैं बी को बोल रही हूँ कि पांच बैग्स हैं बॉम्ब वाले, अपने पांच आदमियों को लगाओ और ये अलग अलग जगह प्लेस करवा दो, आई वॉन्ट अ बिग बॉम्ब ब्लास्ट इन द सिटी. नाउ अब जरूरी नहीं है मैं ए को मैंने बी को दिया, जो बी सी डी ई को देना मैं उनको जानती भी हूँ, इट्स नॉट रिक्वायर्ड. या वो लोग ये जानते हो कि इस बैग में बॉम्ब्स हैं, इट्स नॉट रिक्वायर्ड. वॉट आई हैव डन इज आई हैव अबेटेड देम, मेरे पार्ट का ऑफेंस हैज बीन डन, अबेटमेंट. अब जो उसको ऑफेंस कर रहा है, जो परफॉर्म करेगा, बाकी चार्जेस उन पे लगेंगे. अब वील डिसाइड कि उन्होंने इंटेंशनली किया नहीं, उन्हें पता था नहीं, दैट इज समथिंग डिफरेंट. बट वॉट आई हैव डन इज अबेटमेंट, आई हैव इंस्टिगेटेड देम, और इंस्टिगेट नहीं भी किया, आई हैव इंगेज्ड देम फॉर वॉट, फॉर अ क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी एक्ट. फाइन, मैं एक तरह से वो ग्रुप इकट्ठा करके क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी तो करा रही हूँ. अब वॉट इज इफ वी सी ब्रीफ में क्या डिफरेंस है तीनों के बीच में. हियर यू नीड टू और मोर पर्सन, मीटिंग ऑफ माइंड इज मस्ट, एंड देन एक्ट शुड हैव टेकन प्लेस, वेदर सक्सेसफुल अनसक्सेसफुल दैट्स नॉट नेसेसरी. हियर टू और मोर पर्सन अग्रीज, देयर हैज टू बी एन अग्रीमेंट कि येस आई अग्री विद यू, आई एम इन दिस प्लान विद यू. उसके बाद एक्ट होना जरूरी नहीं है, नॉट एट ऑल, क्योंकि एक्ट हो गया तो मीटिंग ऑफ माइंड सेट विल बी कॉमन इंटेंशन. यहाँ पे व्हाट इज द डिफरेंस कि एक्ट नहीं हुआ है, इट्स लाइक मियर प्लानिंग, यू गाइस आर मियरली डिस्कसिंग प्लानिंग एज टू समथिंग ऑफेंसिव. एंड हियर एक ही पर्सन बहुत है, वन और मोर इट कुड इंक्रीज. उसके बाद यहाँ पे भी एक्ट का होना जरूरी है. फाइन, इसमें इंगेज करना किसी को क्रिमिनल, बिकॉज मियर इंगेजिंग इज नॉट ऑफेंस. मियरली इंस्टिगेटिंग फॉर एन ऑफेंसिव एक्ट इज एन ऑफेंस, मियरली इंकरेजिंग फॉर एन ऑफेंस इज एन ऑफेंस, मियरली इंटेंशनली एडिंग इज एन ऑफेंस. बट फॉर दीज टू, इंटेंशनल एडिंग एंड फॉर इंगेजिंग अ पर्सन इन क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, बिकॉज एडिंग कुड बी लाइक किसी अच्छी चीज के लिए भी गुड हैव एडेड हिम, और यहाँ पे इंगेज भी किसी भी चीज के लिए गुड हैव इंगेज्ड हिम. फाइन, तो इन दोनों में आपने जो भी ऑफेंसिव इंगेजमेंट की है या जो भी ऑफेंसिव इंटेंशन एड किया है, उस एक्ट का होना नेसेसरी है. अगेन, वेदर सक्सेसफुल नॉट रिक्वायर्ड, बट यहाँ पे भी एक्ट का होना मैंडेटरी है कि कोई इन फर्दरेंस ऑफ एन एक्ट, ये बेयर एक्ट में क्लियरली लिखा. हाँ, ऑफेंस को इंस्टिगेट करना इज इनफ. अब वो पर्सन उस ऑफेंस पे कुछ कर रहा है नहीं कर रहा, दैट इज डिफरेंट. वो करे ना करे, दैट इज हिज चॉइस. आपने तो उसे पूरा भड़का दिया ना, यू हैव गिवन योर फुल एफर्ट्स, सो इट विल बी ऑफेंस. यहाँ पे एडिंग एंड एंगेजिंग में एक्ट का होना भी जरूरी है, बिकॉज क्लियरली एंगेज करना कि यार ऐसा करते हैं, ये बैग सप्लाई करते हैं, तो इट्स मियर एंगेजमेंट. उस एक्ट के लिए सप्लाई हो भी तो सिर्फ बैठे बैठे कह रही हूँ सोच रही पांच बैग दूंगी सबको बॉम्ब वाले, इट्स नॉट ऑफेंस. यू हैव टू डू एक्ट इन फर्दरेंस ऑफ इट. आप बैग्स डिस्ट्रीब्यूट भी करो, देन इट विल बी एन अबेटमेंट with engaging in criminal conspiracy. So did you get that? To learn more such concepts, join the classes which are already going on for IPC and evidence. Further details has been mentioned in description box. Thank you.